अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आईफोन 12 हमारे पास आया है। 198 डायल करके हम चेक कर रहे हैं इसका रिसीवर काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में अंत तक जुड़े रहे हैं। हम आपको दिखाएंगे इस वीडियो में रिसीवर किस तरह से रिप्लेस करते हैं। स्क्रू ड्राइवर से हमने स्क्रू आउट कर दिए हैं। अब ओपनर से हम इसका डिस्प्ले कॉम्बो हटा रहे हैं। तो स्टार्टिंग में फ़र्स्ट टाइम फ़ोन खुल रहा है तो स्टार्टिंग में होता क्या है कि वाटरप्रूफिंग रिमूव हो जाती है, तो फ़ोल्डर खुलने में थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन उसको हमने हटा दिया है। साथ ही अंदर लगे हुए स्क्रू ड्राइवर के सहारे हम हटा रहे हैं। तो दोस्तों स्क्रू ड्राइवर के बाद जो प्लेट लगी होती है वो भी हमने हटा दी है। हटाने के बाद अब आप देख रहे हैं कि फ़ोल्डर के क्लिप हटाकर हम इसका कॉम्बो मदरबोर्ड से हटा देंगे। ये दोस्तों हमने हटा दिया है। अभी जो लगा हुआ इसका रिसीवर पे लगे हुए स्क्रू वो भी हम आउट कर रहे हैं। तो अब बहुत जल्दी इसका जो आयरन से सोल्ड होता है रिसीवर, उसको रिशोल्ड कर दिया है हमने, उसको हटा दिया है। अब हटाने के बाद तो दोस्तों हमारे पास नया रिसीवर इसका ओरिजिनल रहेगा। ये हमारे पास कज़ोनी का ओरिजिनल रिसीवर है, जिसको अब हम इस पे फिट कर देंगे ताकि फ़ोन में रिसीव वॉइस की जो प्रॉब्लम थी वो फास्ट सॉल्व हो जाएगी। तो हमने आयरन के सहारे नए रिसीवर को रिशोल्ड कर दिया है। इसकी सप्लाई भी हमने टेस्ट कर ली है। अब एक हीटिंग टैप के सहारे हमने उस दोनों पॉइंटों को टैप लगा दिया है ताकि पॉइंट दोनों नीचे टच ना हो। नहीं भी लगाते लेकिन वहाँ ब्लैक टैप लगा हुआ है, लेकिन फिर भी सेफ्टी फर्स्ट इसलिए हमने लगा दिया है। वापस रिसीवर के साथ जो स्क्रू हमने खोले थे उन स्क्रू को हमने लगा दिया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ अभी तक आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर आप लोग भी रिसीवर को अपने घर पे चेंज करना चाहते हैं तो आप आसानी ट्रिक से इस वीडियो के सहारे कर सकते हैं। वापस मोबाइल पे हम डिस्प्ले कनेक्टर लगा रहे हैं। डिस्प्ले फिट करने के बाद हमने मोबाइल ऑन करने के लिए पावर बटन प्रेस कर दिया। अब जो हमारे सिल्डें लगी हुई थी वो हम सिल्डें वापस फिट कर रहे हैं ताकि गिरने पर फ़ोल्डर के जो कनेक्टर होते हैं वो आउट ना हो जाएं। तो इसलिए ये लगाने बहुत ज़रूरी होते हैं क्योंकि कंपनी के साथ लगे होते हैं। अभी हमने सभी स्क्रू लगाने के बाद फ़ोल्डर को फिट कर दिया है। वापस बाहर के जो स्क्रू थे वो भी स्क्रू ड्राइवर के सहारे हमने टाइट कर दिए। दोस्तों 198 डायल कर दिया है हमने। अब इसमें आवाज़ हमारी स्टार्ट हो गई है यानी। तो दोस्तों ये हमारा पुराना रिसीवर जो हमने बाहर निकाल दिया है, नया रिसीवर पैक कर दिया है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कमेंट करना और अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। बाय बाय, टेक केयर।